खास चीज खिदमत गुजाराए खिदमत कीधी छे कि जे मुमिनीन रोजदार होय ये इस्माइल टी અને બિરલા કોફી પર આવીને ઇફતારીની ચાય આપી શકે છે। ખિદમત છે સગલા મુમિનીન से इल्तिमास है कि जे रोजदार છે ये सांजे मगरिबની नमाज बाद यहाँ इस्माइल टी बिरला कॉफी पे अंग में चुस्ती जगह है। और मोहम्मद बेदावाला जिन्होंने तकरीबन 6,676 मेदे बनाए हैं उसका भी लुत्फ उठाए। बैठ जाओ। और